सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो बैंकिंग को और दबाइए बेल आइकन को ताकि हमारी वीडियोज की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों इस समय हम मुंबई में एलिफेंटा जा रहे हैं और यहाँ पे इस समय गेटवे ऑफ इंडिया पे है और बोर्ड पे बैठे जा रहे हैं। यहाँ से टिकट लेना पड़ता है। टिकट का दाम इस समय 180 रुपये है, जाने आने दोनों तरफ का। इसमें 4 लोग हैं और जा रहे हैं यहाँ पे। आगे आपके बाकी लोग बैठे हुए हैं, बाकी लोग बैठे हुए हैं देते हैं और यहाँ पे हम निकल चुके हैं बोर्ड में और आगे का दृश्य आप दिखाएंगे। यहाँ पर देखो ढेर सारी बोट्स लगी हुई है मोटर बोटिंग। यहाँ पे जैसा कि आप देख सकते हैं स्मॉल स्टीमर, यहाँ पे ढेर सारी बोट्स लगी हुई है। यहाँ पे सब यहाँ पर मतलब ये सब टूरिस्ट के लिए ही है सारे। जैसा कि देख रहे हैं बहुत ही अच्छा दृश्य लग रहा है दोस्तों, बहुत ही अच्छा। समुद्र में हम लोग यहाँ पे पहली बार आए हैं। यहाँ पे समुद्र का मजा ही कुछ अलग है। मजा आ गया। अभी तक तो हमने पहाड़ों पे आप लोगों को दिखाया कि नैनीताल, लेकिन हम लोग आज समुद्र में आपको दिखा रहे हैं उत्तर से दक्षिण पश्चिम की। ये साइबेरियन चिड़िया हैं जो उड़ रही हैं, आपको सफेद सफेद दिखाई दे रही है। हम आपको दूर से भी दिखा दें। यहाँ पे ये साइबेरियन चिड़िया यहाँ पे है और काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे बहुत दिखाएंगे। बहुत अच्छा दृश्य दिख रहा है। आप लोग को एक बार घुमा के दिखा दें। धूप में थोड़ा चमक रहा होगा, धूप में सही से आ नहीं रहा होगा, दिख नहीं रहा। उधर बीच में एक कंट्रोल टावर दिख रहा है, एक कंट्रोल सिग्नल देगा। दिखा दे, ये कंट्रोल टावर है जो छोटे स्टीमरों को लाइटनिंग करके कंट्रोल देता है कि इधर ही आना है। और आगे से पानी पानी दिख रहा है, अभी किनारा नहीं दिख रहा है। अभी समुद्र में नहा के तो और भी मालवाहक जहाज भी दिख रहा है। मालवाहक जहाज, ये दोस्तों ये मालवाहक जहाज है, आप लोगों को दिखा दूँ। ये मालवाहक जहाज है, किनारे पर खड़ा है। हाँ दोस्तों ये बता दूँ आपको, ये अभी किनारे खड़ा है और लोड हो रहा है आपका माल। और यहाँ तो दोस्तों हम लोग को चलते हुए करीब पौना घंटा हुआ है और जो आप लोग सामने आइलैंड देख रहे हैं ये ही शायद एलिफेंटा है। और हम लोग को ये जो आपने देख रहे हैं ये छोटा सा दिख रहा है, बट ये काफ़ी बड़ा है दोस्तों। और हम लोग को अभी काफ़ी दूर जाके उस साइड को घूमना होगा, तो वहाँ पे हम लोग जा पाएंगे। दोस्तों आप लोग आगे एक और शिप देख रहे होंगे जो हम लोग उससे पहले निकली थी और वो काफ़ी दूर जा चुकी है और हम लोग की शिप भी काफ़ी धीरे धीरे चले। दोस्तों मैं आप लोग को एक चीज़ और बता दूं, आप लोग बोट में बैठने से पहले एक बार जरूर चेक कर लीजिएगा उसमें लाइफ जैकेट है या नहीं। अगर हम लोग के बोट में तो लाइफ जैकेट नहीं था, हम लोग गलती कर दी है, बट हम लोग बाद में जब हम लोग की बोट थोड़ा इधर उधर गोचे खाने लगी तो फिर हम लोग को ये गलती का एहसास हुआ। बस मैं आप लोगों को पहले से ही आगाह कर दे रहा हूँ इस बात का। दोस्तों ऐसा लग रहा है कि जैसे हम पायरेट्स ऑफ कैरेबियन देख रहे हैं और खुद उसको फील कर रहे हैं। ऐसे हम लोग करीब लखनऊ रहते थे तो यहाँ पे पायरेट्स ऑफ कैरेबियन देख रहे हैं। एक दिन और एक रात पूरी जाकर पूरा हम लोगों ने पूरी रात जाकर पूरी मूवी देखी है, उसी को हम पूरा फील कर रहे हैं। कैप्टन अच्छा बड़ी वाली किनारे आती ही नहीं है, ये तो पूरा वही फील हो रहा है दोस्तों। कैप्टन जैक स्पैरो बहुत अच्छा फील हो रहा है। जैसे आप देख रहे हैं बहुत सारी बोट दिख रही है हमको। नहीं जो यहाँ पर धूप है तो बनावल आ नहीं रहा पूरा पायरेट्स ऑफ कैरेबियन वाली फीलिंग आ रही है। पायरेट्स ऑफ कैरेबियन। 1
चारों तरफ दोस्तों पानी पानी है, ऐसा कहीं किनारा नहीं दिख रहा है। कैप्टन जैक स्पैरो और जेबी जोन्स यहाँ पे नहीं देखेंगे किसी बोट में। कैप्टन जैक स्पैरो हमें तो बस इंतजार है। दोस्तों समुद्र में हम लोग पहली बार आए हैं और मैं तो शायद समुद्र में पहली बार यात्रा कर रहा हूं और मुंबई भी पहली बार आया हूं। दोस्तों अभी तक मैंने नदियों में और कई सारी जगह वहां पे बोट पे जर्नी की है और हिमाचल में एक बार गया था तो वहाँ कुल्लू में मैंने राफ्टिंग भी किया था, बट मैंने समुद्र में कभी भी जर्नी नहीं किया। तो आज जर्नी करने का मुझे सौभाग्य मिला है तो फिर आज मैंने सोचा आप लोगों को वीडियो के माध्यम से आप लोगों को भी दिखा दूं। और दोस्तों जैसा कि आप लोग देख ही पा रहे होंगे कि यहाँ पे जो समुद्र का जल है काफ़ी स्वच्छ दिख रहा है, लेकिन आप लोग वीडियो में स्वच्छ देखेंगे, लेकिन अभी जो अंदर मैं देख रहा हूँ बगल बगल काफ़ी सारी गंदगी है। कभी कभी प्लास्टिक के बोतल और चिप्स के पापड़, ये सब चिप्स और पापड़ के पैकेट ये सब हमको यहाँ रास्ते में समुद्र में दिख जा रहे हैं, जिससे हमारे जो समुद्र के जीव हैं उनको खा लेते हैं। वो समझ नहीं पाते ये क्या है, तो उनको काफ़ी सारी दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा है। और बहुत सारे यहाँ पे बोट चलती हैं, जैसे आप देख ही रहे हैं, इनसे निकलने वाले धुआं और इनसे निकलने वाले वेस्ट पदार्थ भी समुद्र में ही गिराए थे। अधिकतर सारे वेस्ट तो समुद्र में ही आता है, तो फिर नदियों का, नालों का, सबका तो वेस्ट समुद्र में ही आता है। तो हमारे काफ़ी जीव जो है, अब आप ही तो समझ लीजिए, पहले वेल कितनी मात्रा में दिखाई देती है, अब वेल काफ़ी कम हो गई हैं इंडिया में जो समुद्र जितना आता है। तो दोस्तों आप लोग किसी भी तरीके से पोल्यूशन को कम करने में अपना मदद कीजिए और इंडिया को आगे बढ़ाइए। इंडिया को ही नहीं, आप लोग पूरे वर्ल्ड में चाहे जहाँ भी हों तो आप लोग पोल्यूशन को कम करिए और अपने आप को स्वच्छ रखिए और अपने अगल बगल के वातावरण को स्वच्छ रखने का प्रयास करिए। तो दोस्तों हम लोग की बोट धीरे धीरे बढ़ ही रही है और इस साइड काफ़ी सारी शिप्स आ गई हैं जो माल भी ढोती हैं और ये सब सारी शिप्स तो माल ही ढोती हैं। तो आइए दोस्तों धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि ये शिप यहाँ खड़ी है। दोस्तों मैं आपको बता दूं ये मालवाहक शिप है और मैं आपको हल्का सा जूम करके दिखा दूं क्योंकि ये हम लोग काफ़ी इससे करीब ही पहुंचने वाले हैं और हमारी बोट इससे काफ़ी करीब से निकलेगी। तो आप लोगों को जूम करके दिखा दूं, ये देख लीजिए शायद अभी खड़ी है यहाँ पे और यहाँ पे कुछ माल और शायद उतर रहा होगा। ये क्रेन भी इस पर लगा हुआ है, बनाया गया है। और दोस्तों ये शिप काफ़ी खूबसूरत भी लगी हुई है और काफ़ी बड़ी भी है और इन्हीं सारी शिपों से माल को यहाँ पर ढोया जाता है। अदर कंट्री से शायद दूसरे कंट्री में जाती है, मुझे इतना पता नहीं है इसके बारे में। और यहाँ पे पानी में बहुत ही खूबसूरत लग रहा है। यहाँ की हवाएं बहुत ठंडी ठंडी हवाएं लग रही हैं, तो एकदम हालत अच्छा इस कंटेनर में सामान भर जा रहा है और इस कंटेनर को छोटे शिप में डाल के आगे पहुंचाया जा रहा है। यह है पैसिफिक आइलैंड पनामा का नाम है, शायद दिख पा रहा होगा। बालू निकाला जा रहा है। क्या निकाला जा रहा है? हाँ कोई माल है जो कि लोड किया जा रहा है, मेन शिप से निकाल के। इसका क्या काम होता है? इसका क्या काम होता है शिप का? छोटे मतलब बड़े शिप से निकाल करके कोई छोटे टैंकर में भरा जा रहा है और टैंकर छोटे शिप में डाल करके किनारे तक पहुंचाए जाएंगे और उसको जो भी मटेरियल जहाँ जाना होगा उसको ले दोस्तों ये आपको एक सिंगल टावर दिख रहा होगा यहाँ पे छोटा सा, इसको हम आपको जूम करके दिखा देते हैं। पीछे भी मैंने दिखाया था एक बार, ये आगे एक और है जिसको दिखा दूँ, देखिए। नाराज हो गया क्या? दोस्तों ये हम लोग के सामने बोट चल रही है। दोस्तों मैं आप लोगों को इसको जूम करके दिखा दूँ, ये जैसा कि आप देख रहे हैं इसके पीछे से ये पानी छोड़ता हुआ जा रहा है। दोस्तों बहुत ही अच्छा लग रहा है एक रास्ते की तरफ। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आप लोग को हमारी ये वीडियो जो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और दोस्तों आप लोग वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि सभी लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके।
और दोस्तों इसी तरह की इंटरेस्टिंग और जानकारी वाली वीडियो के लिए हमारे चैनल टक्कर बैंकिंग को जरूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों आप लोग सब्सक्रिप्शन के अलावा बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि हमारे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। दोस्तों आप लोग मुझे कमेंट करके प्लीज बताइए कि आप लोग इस तरह के घूमने फिरने वाले वीडियो इसी चैनल में देखना पसंद करेंगे या फिर अगर आप लोगों को इस चैनल में पसंद नहीं आ रहा तो मैं इसके लिए एक अलग चैनल बना लूँ। अगर आप लोगों को इसी चैनल में पसंद आ रहा है तो आप लोग हमें कमेंट करके बता दीजिए, मैं इसी चैनल में कंटिन्यू करूँगा, नहीं तो फिर एक अलग चैनल बना लूँ। और दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि इसका अगला पार्ट जल्दी मैं रिलीज करूँगा, तो दोस्तों आप लोग इसको पूरा देखिएगा और इसके अगले पार्ट के लिए तैयार रहिए। दोस्तों अगले पार्ट में कुछ मजेदार आपको दिखाएंगे और पूरा एलिफेंटा तक ले चलेंगे, आपको जो एलिफेंटा केव है गुफा वो सब आपको पूरा दिखाएंगे। तो दोस्तों फिर अगले पार्ट में मिलते हैं, बाय बाय।